क्या हुआ बेबी? एम्बुलेंस की आवाज कहाँ से आ रही है? वो हमारा पड़ोसी था ना रमेश, हाँ। उसकी डेथ हो गई। क्या? कैसे? वो उसकी वाइफ बता रही थी कल रात उनके बीच में कोई झगड़ा हुआ। हाँ। और वो बेचारा सही था। बेबी मुझे आपको कुछ बताना था। हाँ बोलो ना। कल रात हमारे बीच में जो भी झगड़ा हुआ उसमें सारी गलती मेरी थी। आई एम सो सॉरी। ठीक है? पक्का ठीक है? अब गुस्सा तो नहीं हो? बहुत है ना। ठीक है।